काली खांसी दूर करने के लिए केले का फूल 1 अदद। तरकीब व तैयारी। फूल को एक मिट्टी के बर्तन में रखें। बर्तन के मुंह पर ढाकना रखकर चिकनी मिट्टी से अच्छी तरह बंद कर दें। जब खुश्क हो जाए तो 15-20 किलो गाय के उबलों की आग में रखें। जब ठंडा हो जाए तो बर्तन को तोड़कर जले हुए फूल को निकाल लें और बारीक पीसकर छान लें। तरकीब इस्तेमाल। 1 या 2 ग्राम सफ़ूफ थोड़े शहद में मिलाकर चटनी की तरह दिन में 3 बार लें।